زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق. رواه مسلم. برادران اسلام، بزرگوں، نوجوانوں، عفت و عصمت خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف اور توصیف رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے. وہ اکیلا کائنات کا خالق اور مالک ہے. بعدہ ان گنت لا محدود درود اور سلام کا نزول تمام انبیاء کراموں کی روح مقدسہ مطہرہ مبارکہ پر، اخص الخاص محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم بارک وسلم علی محمد تسلیما کثیرا کثیرا. برادران، آج کے اس پروگرام میں میرا موضوع سخن ہے: اے مسلمان، اپنے ایمان کو جان اور گمراہ لوگوں کو پہچان. دراصل یہ موضوع کا انتخاب اس وجہ سے ہوا ہے، ایک تو یہاں اصلاح تربیت مقصود ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جن کو ہم ایمان کی کسوٹی پر رکھ کر مسلمان گردانتے ہیں، جانتے ہیں، ان کی پہچان ہو در حقیقت یہ کون ہے. میں فتویٰ نہیں دوں گا اس کے اوپر کہ یہ لوگ کون ہیں، لیکن شناخت کرواؤں گا آخر یہ کون ہے، اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کے خلاف کیسی گھناؤنی سازشیں ان کی ہیں. انشاءاللہ کوشش کروں گا، اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اپنی اس سعی مشکور میں مکمل اتاریں. دیکھیں، میں قرآن مجید کی ایک آیات آپ کے سامنے پڑھا ہوں، وہ یہ ہے: ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں. اب اس کے بعد ان کے لیے ایسی نعمتیں ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوں گی، یا ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے سے دودھ اور شہد کی نہریں جاری ہوتی ہوں گی، ان کے لیے بڑے بڑے محلات ہیں، ان کے لیے جنات الفردوس ہے. اب ہر چیز کو ایڈ کرتے جائیے، تمام نعمتیں، بے شمار ایسی نعمتیں قرآن مجید کے اندر: الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات
وَتَوَاصَوْا بِالْإِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا بَرَكَةً بِشُمَار ایسے آتے ہیں ایمان اور عمل ایمان اول رب العالمین اے مسلمان اے مسلمان بہت ساری آیتوں میں یا ایھا الذین آمنو کہہ کر مخاطب کیا اور جہاں یا ایھا الذین آمنو مخاطب کیا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں اس سے مراد اے مسلمان اے مسلمانوں اور یا دو معنوں کے لیے آتا ہے نمبر ایک یا حرف ندا ہے یا حرف ندا اے مسلمان یہ ایک معنی ہوا دوسرا کیا معنی ہوتا ہے یا کا حرف ندا جو حرف ندا استعمال ہوتا ہے یا اس کا اور ایک معنی ہوتا ہے وہ ہے متنبہ کرنا آگاہ کرنا خبردار کرنا اور اس کے بعد جو بات بولی جانی والی ہے اس کے لیے تیار کھڑا کر دینا ہوش سنبھل کر کھڑے ہو جا یہ بات کرنے کے لیے یا بھی استعمال ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنو جب ہماری بات ایمان والوں سے مسلمان سے ہے تو ہم اسی آیہ سے شروع کرتے ہیں یا ایھا الذین آمنو اے مسلمانوں پہلی بات کون سی تھی ہماری اے مسلمان اپنے ایمان کو جان یا ایھا الذین آمنو آمنو باللہ اے مسلمانوں ایمان لے آؤ اللہ پر اے مسلمانوں ایمان لے آؤ اللہ پر آلریڈی پہلے سے ہی آلریڈی وہ کیا ہیں مسلمان ہیں پھر اس کے کیا مخاطب کیا جا رہا یا ایھا الذین آمنو آمنو باللہ اے مسلمان اے ایمان والے اللہ پر ایمان لے آ بات سمجھ میں آئی چلیے اگر یوں ہم سمجھیں گے تو میں آپ کو اور بتانے میں آسانی ہوگی یا ایھا الکافرون آمنو باللہ اے کافرو اللہ پر ایمان لے آؤ ایک آدمی ایمان لایا ہے پھر اسے اس کو ایمان لانے کی بات کر رہا ہے تو مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی خاص کر وہ مسلمانوں سے مخاطب ہیں جو ابھی مومن نہیں ہیں جو ابھی مومن نہیں ہیں ایمان کے مکمل کسوٹی پر اتر جائیں ایمان کے مکمل تقاضے پر اتر جائیں پھر وہ کیا ہے پتہ چلا وہ مومن ہے چلو کیسے مومنوں کی بات اگر آتی ہے تو دلیل بھی میں مومنوں سے دیتا ہوں مومنون بول کے ایک سورہ ہے قرآن مجید میں کیا نام ہے اس کا نام مومنون مومنون کے مومنون سورے میں اللہ سبحانہ وتعالی ایمان والوں سے مخاطب کر کہتے ہیں قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب ہو گئے ایمان والے مؤمن کامیاب ہو گیا کامیاب ہونے والا کون ہے مسلمان ہے کہ مومن ہے مؤمن ہے مسلمان نہیں اب آپ بولیں گے مولوی صاحب ان دونوں میں تفریق کر رہے تو دلیل آپ کے پاس ان دونوں میں جب تفریق ہے تو تفریق کی دلیل بھی تو چاہیے چلیے دلیل اس کی ان دونوں میں تھوڑی سی تفریق اور اس کی دلیل ایک وفد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا بدوؤں کا اعرابی کا اور آ کر ابھی ابھی تھے اسلام میں داخل ہو گئے اور آ کر جو ہے یعنی اس طریقے سے جتا رہے ہیں گویا انہوں نے بہت بڑی بڑی قربانی دی ہیں اور اپنے آپ کو جو ہے سچا پکا ایمان والا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کی بات چیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام اور بالمشافہ جو گفتگو محو گفتگو تھے رب العالمین دیکھ کر کہا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو عربی یہ جو بدو جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں ہم ایسا کریں گے ہم ایسا کریں گے یہ ہیں وہ ہیں تو ذرا ان کو سنبھل کر اس میں یہ الفت کا
ये उल्फत का पैगाम है, लेकिन इसमें कदम बड़े ही संभल के रखो। قالتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا وَلَكِنْ اللہ رب العالمین نے کہا جب وہ کہتے ہیں کہ ہم ہی مومن ہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم ایسے کیے ہیں، ہم ایسے کریں گے۔ قالت الاعراب آمنا قل، اے ربی تم کہو، قل لا تؤمنو، تم ایسا مت کہو کہ ہم ہی ایمان والے، ہم مومن ہیں، نہیں ایسا مت کہو۔ ایک بات، اسی لیے مسلمان کا، ایک حدیث بتاتا ہوں اس سے پہلے، بڑی پیاری حدیث ہے، راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں اور بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَيَسْرِقُ السَّارِقُ حِينَ يَسْرِقُ لَا يُؤْمِن وَيَشْرَبُ الْخَمَر، لپک نہیں سکتا تو پھر کرنے والے کون ہیں، کرنے والے کون ہیں؟ کیا وہ مومن نہیں ہے؟ کیا اس نے ایمان نہیں لایا اللہ پر؟ پھر کون ہے؟ وہ مسلمان ہو سکتا ہے، مومن نہیں۔ وہ کون ہے؟ مسلمان ہو سکتا ہے لیکن مومن نہیں ہو سکتا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الایمان کالعصفور، ایمان چڑیا کی طرح ہے۔ اگر وہ مسلمان ہے، سچا پکا مومن ہے، مسلمان ہو، چوری کرتا ہے، یہ چوری کرنے کا جو مدت ہے، یہ چوری کرنے کا جو فاصلہ ہے، جو وقت ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اس کے اوپر سے اس کے ایمان کو اٹھا لیتے۔ کب تک؟ وہ جب تک اس قبیح فعل سے باز نہ آ جائے۔ شراب پیتا ہے، جب تک وہ نشے کی حالت سے باز نہ آ جائے، اس وقت تک اللہ اس کے ایمان کو اٹھا لیتے ہیں، اور اس صورت میں جب وہ مر جاتا ہے تو رسول اللہ نے کہا، وہ فاسق اور فاجر ہو کے مرتا ہے، وہ کبھی مومن نہیں ہو۔ بھائی ہیں، بڑا بھائی بڑا محنت کرتا ہے، بڑی مزدوری کرتا ہے، اور یہ چھوٹا بھائی ہے، اس کو کچھ بھی فکر ہی نہیں ہے، کسی کی بھی فکر نہیں ہے، ماں بھائی بہن سب کی کسی کی بھی فکر نہیں ہے، خالی بس دین دین دین، اللہ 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 بولتے رہتا، آخر کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو نصیحت کیجیے، ان کو نصیحت کیجیے۔ اللہ اکبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلائے، بلا کر کیا کہا معلوم؟ وہ کمانے والا کتنا ہے، اکیلا، سب کھا لیتے پی لیتے ہیں، کہاں ہاں، سب مسئلہ برابر ہے، کہاں ہاں، اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی نے کہا، جاؤ پھر تو اس کی تم شکایت نہ کرو، یہ جو یہاں بیٹھ کر اللہ کا علم حاصل کرتا ہے، اللہ اس کے بدلے میں اس کو اتنوں کا رزق اللہ مہیا کرتا ہے۔ کیا ایمان ہے، اللہ اکبر۔ ایمان کی بات کریں، صحابہ کرام دیکھیے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، یہ صحابہ میں کبار صحابہ کے بعد کے بعد ہیں، حضرت خالد بن ولید، کبار صحابہ کی بات چھوڑ دیجیے آپ، خالد بن ولید، جب رومی موجود تھے، قریب قریب ان کی تعداد ہزاروں سے، ہزاروں میں تھی، دس ہزار سے کئی گنا زیادہ ان کی تعداد تھی، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہیں، دیکھو یہ لوگ اتنے ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور ہم جو ہیں ان کے مقابلے میں سو ہیں، ایک ایک ہزار پر بھاری ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میرا گھوڑا الاشکر، ان کے گھوڑے کا نام کیا نام تھا؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کا نام الاشکر تھا، کہتے ہیں
अगर ये अल अश्कर मेरा घोड़ा उसके पांव जख्मी नहीं होते तो मैं उसको इसके मुकाबले में ये 100 भी नहीं 10 ही काफी थे और उसकी जो है उसकी दंदान शिकन उसका जवाब दे देता, मुझे जरूरत ही नहीं थी उसकी अगर मेरा घोड़ा कभी जख्मी नहीं होता। क्या ईमान था जी, क्या जज्बा था। एक बात अच्छी तरीके से याद रखो आप लोग पूरे, देखिए हमारा गांव कौन सा, हैदराबाद। हमारा गांव कौन सा, नहीं जी ये तो आपको जाने का है, सफर है हमारा ये। अब तुम यहाँ से बंबई गए, कौन भी पूछे आपको आप कौन सा गांव बोले तो क्या बोलते आप, हैदराबाद बोलते, मुंबई बोलते। नहीं ये हम लोग यहाँ आए सो हैदराबाद में कुछ कर को जाने के लिए आए, सफर है समझे। असल में हमारा गांव कौन सा, ओरिजिनल आलमी अरवाह, ठीक है। अब हमारा घर कौन सा, जन्नत। हम निकाले गए कहां से, पैदा किसके लिए किए गए हम लोग, जन्नत के लिए। बनाए गए किसके लिए, जन्नत के लिए। इंशाल्लाह सब बोलो जाएंगे कहां, जन्नत में। इंशाल्लाह जाएंगे कहां, जन्नत में। अरे रब ने तो ये भी कहा ईमान वालों तुमको तुम्हारे रब ने खरीद चुका है जन्नत के बदले में, हम पहले से ही बिक चुके हैं, अल्लाह ने हमको खरीद भी लिया है किसके बदले में, जन्नत के बदले में। सुभान अल्लाह। तो वो जन्नत के बारे में ये जितनी हमारी तक वो दो सईव काविश, जितनी मेहनत मशक्कत तड़प भाग दौड़ रात दिन की मेहनतें ये सब कुछ किसके लिए हैं, एक ही मकसद है हमारा रब राजी हो जाए, जहन्नम से नजात मिले और जन्नत में दाखला मिले, जन्नत में दाखला मिले, यही हमारा असल मकसद है यही। चलिए ये है मुमिन, उनकी शान बड़ी निराली है सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की। ऐसे बेशुमार ऐसे मिसालें हैं सहाबा कराम की, कौन कौन से सहाबी को बताएं। अब उनका छोटा सा ले लीजिए, छोटे से छोटे सहाबी को ले लीजिए, एक मरतबा देखिए छोटे सहाबी जी, मेहनत करने वाले, मशक्कत करने वाले, जिस्म पे सही से कपड़े भी नहीं, सब अल्लाह के नबी ने कहा एक मरतबा देखो अल्लाह ने जो तुमको दे दिया वो सब कुछ लेकर आओ, आज ज़रूरत है इस्लाम की, आज देखना चाहता हूँ कौन कौन किस किस चीज़ की कुर्बानी दे देता, लेकर आओ। सब लेकर आए, सब लेकर आए, घर में जितना था बाद सहाबा तो घर को झाड़ू मार के साफ करके लाए, घर में जितना था उसके एक हिस्से बना के पूरे लेकर आए, जो भी उनके पास था सब ला के डाल डाले, सब ला के डाल डाले। देखते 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 ये बड़े ढेर लग गए। अब आखिर में बेचारे एक छोटे साहबी दूर दराज से मेहनत करके आए, सब बैठे हुए थे, ख़त्म हो गया था मसला, पूरा ख़त्म था। अब उन्होंने क्या करे, इतने छोट मुट्ठी भर खजूर लाए, अल्लाह के नबी मैं दिन भर कुएं से पानी सेंद सेंद कर मजदूरी करके लाया तो आज मेरे को मजदूरी इतनी मिली, बोल के बोले अच्छा ला के डाल डाले, ला के डाल दी। सहाबाए कराम दो जो बैठे हुए थे सामने थोड़ा इस्तेहजा की, थोड़ा मस्खरापन मजाक के अंदाज में, मजाक के मोड में कहने लगे वाह दिन भर में इतनी मजदूरी कर को इतने खजूर ला के डाल डाले, वो भी क्या जरूरत थी खजूर ला के डालने की, चार खजूर ला के डाल डाले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुने बड़े हैरत ज़दा हो गए, इसको तुम हकीर समझते हो, इसको तुम कमजोर जानते हो। सुनो मोहम्मद की जुबानी कहता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह की कसम अल्लाह की नज़र में ये इसका दिया हुआ माल इतनी अहमियत का बाइस है, इतना फजीलत वाला है, अल्लाह की नज़र में इतना इकबाल इतना काबिल कबूल है, अल्लाह के नबी ने कहा इस
इस मामूली सी मुट्ठी भर खजूर के तो उन्होंने सदका किया अल्लाह के राह में जो दिया है, अगर वो खजूर पूरी मदीना वालों में अल्लाह की इखलास की नियत से के साथ मगफिरत का मुतालबा करते हुए वो डाल दिया जाए, अल्लाह की कसम अल्लाह पूरे मदीने वालों की मगफिरत कर दे। अल्लाह अकबर, क्या ईमान था जी, अपनी हर चीज कुर्बान क्या करते थे, हर चीज अमल में। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन देखा अल्लाह के नबी इससे नाराज है, ये अमल मेरा गलत है, फौरन तैयार हो जाते, ये चीज मेरी अल्लाह के नबी को नापसंद है, छोड़ दिया। देखा ये चीज मैं अल्लाह सुबहान तआला इसके बारे में ऐसे कहते हैं, उसको छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया, वो तरक कर दिया। सिर्फ उनकी चाहत एक ही थी, रब राजी हो जाए और रब का रसूल राजी हो जाए। हर ईमान वाले का ये सेवा है, रब उसका राजी हो जाए। चलिए अब रही बात गुमराह लोगों की, जैसे मैं बताया था आपको, मैं गुमराह लोगों को पहचान। अजीजा निगरामी, वक्त 10 बज चुके हैं, मुख्तसर इंशाल्लाह बताऊंगा मैं नाम लिए बगैर, थोड़ा इशारे के नाम में बात करता हूँ, आप जरा समझ जाइए। हाँ, गुमराह हैं या नहीं हैं आप फैसला करो, मैं कुरान और हदीस को और उनके वाकयात को सामने रखता हूँ, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है, आज हमारे मुआशरे के अंदर बड़े अदब, बड़े अखलाक वाले और बड़े अल्लाह वाले बन के फिरते हैं, अल्लाह वाले की बात करते हैं, जो अभी अभी नया, क्या बोलते हैं उसको, लेटेस्ट बोलते नहीं, एकदम जदीद नया जो आया है उस पर मैं बात करता हूँ, ठीक है। कहाँ अल्लाह वालों, अभी भी ये कौन सा चल रहा, रजब का महीना है ना, रजब का महीना है ना, तो रजब के बारे में उन्होंने कहा, मेराज, इसरा और मेराज के ताल्लुक से उन्होंने कहा, मेरे भाइयों अल्लाह वालों, अल्लाह की बातें सुनने के लिए ज़रा करीब आओ, दिल से जुड़ के बैठो और एक मरतबा ज़ोर से दरूद पाक का जिक्र करो, और ये महफिल बड़ी बाअदब की है। आज मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही अजीम तरीन है। तो फिर उसके बाद उन्होंने बहुत सारी बातें बताकर उन्होंने कहा, सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। इसका तर्जमा किया और उसकी तशरीह और उसकी तफसीर बयान करने लगे, हजरत तफसीर बयान करने लगे। कहा, बाबरकत है वो जात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक लेकर गई। ठीक है, तर्जमा है तो किया, देखो तर्जमा में गड़बड़ नहीं करते। हाँ, गड़बड़ करने वाले कौन है वो भी बताता हूँ आपको मैं आगे। तो ये लोग क्या करते, तर्जमा में गड़बड़ नहीं करते। अब उसके बाद इन्होंने तशरीह करने शुरू कर दी, ग्रामर के एतबार से, तफसीर के एतबार से उन्होंने शुरू कर दिया। कहा, यहां एक नुक्ता समझने का है मेरे भाइयों, वो ये है, अल्लाह सुबहान व तआला कहते हैं, सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दी ही, बिअब्द बा, अब्द पर जो बा है, बिअब्दी ही, बिअब्दी ही, तो अल्लाह सुबहान व तआला कहते हैं, ये जो बा है, बा अब्द पर जब आता है तो ये माना, ये माने में ज्यादती पैदा कर देता है, माने में ज्यादती पैदा कर देता है। गोया अल्लाह सुबहानहु व तआला ये कहने लगे, अल्लाह अकबर, बड़ी शर्म आती है बोलने से जी। उन्होंने कहा, क्या तुम जानते हो जिब्रील रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, जिब्रील घोड़ा लेकर आए थे, जिब्रील बुराक लेकर आए थे, क्या जिब्रील के कंधों का सहारा लेकर बुराक पर अल्लाह के नबी सल्लम चढ़े बैठे और सफर किया अक्सा तक, अक्सा से आसमान तक? नहीं, ये बेआबदी ही का लफ्ज बताता है
अल्लाह सुबहानहु तआला सातों आसमान से उतर कर जमीन पर आया और मोहम्मद रसूलुल्लाह को खुद लेकर चला गया। मेरे अजीजों, मैं आपको ऐसी हवा की बातें नहीं बता रहा हूं। बा अरबी के अंदर 10 माने के लिए आता है। कितने मानों के लिए आता है? 10 मानों के लिए आता है। लेकिन 10 मानों में से कहीं भी माना ये नहीं है कि बजाते खुद उसमें वो शरीक हो जाए। आप शरहुमियत आमिल देखिए, आप शुदूर रहब देखिए, आप अन्नहुल वाजे देखिए, आप या फिर किताबुन नह को देखिए। आप ग्रामर की जितनी भी किताबें हैं अरबी में पढ़ने वाले छोटे बच्चे को भी अगर आप पूछेंगे वो तमाम बताएगा आपको बा कितने माने के लिए आता है और उसके क्या क्या ताल्लुकात होते हैं, वो तमाम चीजें बता देता है। लेकिन इन्होंने कहा असरा भी अब्द को जोड़ा, उन्होंने असरा और भी अब्द को जोड़ते हुए उन्होंने कहा अपने बंदे को साथ में ले जाकर इसरा कराया। गोया अर्श वाले ने, अर्श वाला खुद फर्श पर आकर मोहम्मद अरबी को लेकर गया, जिब्रील नहीं थे। अल्लाह अकबर। असरा असल में सिरा है, उससे पहले अली पाया और फेल के अंदर हरूफ का दाखिल होकर किसी बाप को सुलासी मुजर्रत को रुबाई मुजर्रत को मजीद फी में लेकर जाया जाता है तो उसके माने में भी इजाफा होता है। तो असरा भी अब्द मोहम्मद अरबी को अर्श वाला खुद आता है और अपने साथ में सैर कराता है। व नऊजु बिल्लाह। ये बिल्कुल गलत। अच्छा, तफसीर कहां से की है? हाँ भाई, तफसीर कहां से की है? तफसीर आपको एक बात बताऊं, ये कुरान मजीद है, इसका नाजिल करने वाला अल्लाह, ले आने वाला जिब्रील, जिस पर नाजिल किया गया वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात समझ में आ गई? और इसको सही समझने वाले, अगर मैं अपनी ताई अगर उसको तफसीर बयान करने लगूं, खुद भी गुमराह दूसरों को भी गुमराह करूं। एक आयत की भी तफसीर वल्लाह पूरे मुफस्सरीन को दिखी, आप मुहद्दिसीन को दिखी, आप कोई भी मुफस्सिर, कोई भी मुहद्दिस, कोई भी इमामुल हदीस, कोई भी हाफिजुल हदीस, कोई भी अल्लामा कोई बात अगर कहते हैं तो वो ये नहीं कहते कि मैं इसके बारे में ऐसा कहता हूं ऑथेंटिक, नहीं, वो बात कहने के बाद उस बात को फिर आगे रुजू कर देते हैं कि इमाम अल्बानी ने ऐसा कहा, इमाम अब्दुल अजीज ने ऐसे कहा, इमाम हाफिज अपने हजर अलानी ने ऐसे कहा, इमाम फलाने ऐसा कहा, उन्होंने ऐसा कहा, इन्होंने ऐसा किया। क्यों कहते हैं यह अहले इल्म क्यों कहते हैं? इस वजह से ताकि इस बात को बताएं हम उम्मत में, लेकिन उसको मंसूब करें अपने अकाबिर को और अपना दामन छुड़ा ले अल्लाह से। अल्लाहु अकबर। एक आयत की भी तफसीर अपने तय नहीं कर सकते। चलिए मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूं, अगर सिर्फ इधर का हर्फ इधर और उधर का हर्फ इधर करते हैं तो नतीजा क्या होता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी सुनिए। चलिए, ये बुखारी की रिवायत है, सब कौन सी रिवायत है? बुखारी की रिवायत है। बरा इब्ने आज़िब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो रिवायत के रावी हैं, कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज के बाद बैठे हुए थे और मेरे करीब आए, उसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कंधे पे हाथ रखकर कहा, ए बरा, क्या तुझे एक अमल ऐसा ना बताऊं, अगर वो तू अमल कर ले और उस रात में तू सो जाए, अगर तेरा इंतकाल हो जाए तो तेरा रब तुझसे राजी हो जाए। अल्लाह के नबी, जरूर जरूर बताइए वो कौन सी ऐसी दुआ है, वो कौन सा वो अमल है, वो क्या तरीका है, मैं अपने रब को कैसे राजी करूं?
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा देखो वजू करो, वजू करो, वजू करने के बाद ये दुआ है सय्यदुल इस्तिगफार, फिर दुआ अल्लाह के नबी ने जो पढ़ी वही दुआ मैं पढ़ के बता रहा हूं आपको। मैं वो दुआ क्या थी जिसको रसूलुल्लाह ने बड़ा इब्ने आसिफ को सिखाई, कहा अल्लाहुम्मा अस्लमतु वजही इलैक व फवस्तु अम्री इलैक व अलजहतु ज़हरी इलैक ला मलजा व ला मंजा मिनका इल्ला इलैक अल्लाहुम्मा आमनतु बिकिताबिकल लज़ी अनज़लता व बिनबीकल लज़ी अरसलता। इतना ही अल्लाह के नबी ने कहा ये सोते वक्त की दुआ में इसको शामिल कर लेता है, हाथ की करवट पे सो जा, और अगर उसी वक्त तेरा रात में इंतकाल हो जाए सुबह की सवेरे से पहले तो तेरा रब तुझसे राजी हो जाएगा। बराए इब्ने आसिफ ने कहा अल्लाह के नबी इतनी प्यारी दुआ है तो मैं क्यों पढ़कर एक मरतबा सुनाऊं, तो आप मेरी इस्लाह कीजिए। बराए इब्ने आसिफ ने कहा अल्लाहुम्मा अस्लमतु वजही इलैक व फवस्तु अम्री इलैक व अलजातु ज़हरी इलैक ला मलजा व ला मंजा मिनका इल्ला इलैक अल्लाहुम्मा आमनतु बिकिताबिकल लज़ी अनज़लक। जो गायब का सेगा था उसको अल्लाह के रबी ने हाजिर के सेगे में तब्दील कर दिया। बराए इब्ने आसिफ अल्लाह के रबी अलैहिस्सलाम सुनते ही अल्लाह के रबी सलाम ऐसे गुस्से में आ गए, क्या तू मोहम्मद रसूलुल्लाह से आगे बढ़ना चाहता है? एक लफ्ज का उन्होंने इजाफा किया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का चेहरा सुर्ख हो गया, अल्लाह के नबी नाराज हो गए, गुस्से में आ गए, कहा बरा जैसे मैं तुझे पढ़ाता हूं वैसे पढ़, ना एक लफ्ज ज्यादा ती कर ना एक लफ्ज कम कर। अल्लाह अकबर, यहां इनको किसने इजाजत दी? कहा अल्लाह खुद आया है। अरे ऐसे वो क्या कहें के बारे में क्या कहें, नाऊज़ु बिल्लाह, इन्होंने तो कहा है और इन पर पूरी दुनिया फखर करती है, इन पर पूरी दुनिया फखर करती है, पाकिस्तानी लैंग्वेज में मशहूर है, नाऊज़ु बिल्लाह, इनकी हद तो उस वक्त हो गई जो इन्होंने कहा अल्लाह मुझे हुक्म देता है बजरिए ख्वाब के, इस वजह से मैंने ख्वाब में देखा, एक बार दो बार तीन मरतबा मैंने ख्वाब में देखा है कि मुझे हुक्म दिया जा रहा कि मैं मदीना जाऊं और हुजरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे मुबारक पर पहुंचूं और पहुंच कर मैं जनाजे की नमाज पढ़ूं। और तो और मजीद सितम जरीफी ये ने यहां पे इक्तफा नहीं किया, वो नऊज़ु बिल्लाह, उन्होंने कहा इसके साथ क्या हुआ मालूम है, अल्लाह भी जनाजे की नमाज पढ़ने के लिए आया। मेरे अजीजो जरा सोचो, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा जनाजे की नमाज पढ़ना चाहता है तो सूरह फातिहा से पढ़, किसके साथ? सूरह फातिहा से पढ़। जरा मैं आपसे पूछता हूं, जब मान लिया जाए ये पूरा वाकया सच्चा है, मान लिया जाए, लेकिन जरा मुझे बताओ वो रब ठहरता हो रौज़तुल मोहम्मद रसूल सल्लम के रोज़े मुबारक और खड़ा होता हो, कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, चलो मान लें कि अल्लाह अपनी तारीफ करता है, अर्रहमान रहीम मान लिया अल्लाह अपनी तारीफ करता है, मालिक यौमिद्दीन मान लिया अल्लाह अपनी तारीफ करता है। अब जब यहाँ पहुँचते हैं अल्लाह तबारक व तआला इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह किसकी इबादत कर रहा है, अल्लाह किससे मदद मांग रहा है, कोई और खुदा है? अल्लाहु अकबर, हमेशा चोर चोरी करने वाला कुछ छोड़कर चला जाता है। वैसे बेशुमार मेरे पास फार्मूले हैं, बहुत सारे, बहुत सारे हैं। तो क्या कहा, अल्लाह भी नमाज पढ़ने के लिए खड़ा है। साहब मैं ये लेटेस्ट की बात कर रहा हूं, पुराने नहीं बात कर रहा हूं, कौन सी फजाइल आमाल को नको खोलो खोलना का नहीं है, ठीक है, मैं वहां दूर तक नहीं जा रहा हूं, दौरे हाजिर में जिसको हीरो बनाकर पेश किया जा रहा है। हमारे भी नौजवान बोलते हैं, अरे क्या बोलते भाई, उन्हों उनकी जुबान में क्या तासीर है, क्या मीठी मीठी बात बोलते। अच्छा, हमारे नौजवान को अगर ये पसंद आता है तो मैं बोलता हूँ इससे भी मीठी बातें बात बोलने वाला कौन है मालूम, हाँ फूल, समझ में आया, फूल लगा के या अल्लाह, बस समझ में आ गया ना, वो तो बोलता क्या बोलता मालूम, प्यारे नबी के मीठे मीठे फूल,
मदरी फूल, उससे भी मीठा तो ये बोलता है, लेकिन मैं कहूंगा वनाउज़ बिल्ला, ये तो इनकी तो पूरी नैयत उल्टी है, लेकिन ये तो बेचारे कुरान और हदीस के आड़ के अंदर लोगों को कहाँ लेकर जा रहे हैं। धोखा किसको दे रहे हैं आप? उम्मत को धोखा दे रहे हैं, हाँ ना, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। खैर जैसे मैं आपको सामने दलील रखा, मैं इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन, तो मैं पूछना चाहता हूँ वो अल्लाह आकर जब खुद इमाम नमाज पढ़ता हो, अल्लाह खुद आके जो है करता हो, तो वो रब जब ये पढ़ेगा तो वो किसकी इबादत करेगा? और कौन अल्लाह के ऊपर और हो सकता है? वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। और इनकी एक तशरीहात ने, एक तर्जमा ने, एक तफसीर ने कितने सैकड़ों वाक़ियात। वनाउज़ु बिल्लाह, एक तो है बेचारा, समझ में आया, उन्हें तो है बेचारा, अब तो मशहूर है, अभी लेटेस्ट बताता हूँ, पुराना नहीं, पुराना तो बहुत, वो कौन सा बोलो बेटे, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिए, कुछ पूछे क्या फरिश्ते आपको, कुछ पूछे, जवाब नहीं आया, देखिए जवाब नहीं आ रहा मतलब क्या, नहीं पूछे चले गए, समझ ना गई ना बात। अब लेटेस्ट वन आउज़ु बिल्लाह, रुक्स मौसीकी नाना का फतवा भी दिया गया, जायज़ भी करार दिया गया, और खुद मस्जिद के अंदर, खुद मस्जिद के अंदर बैठकर वनाउज़ु बिल्लाह एक मौसीकी का हल्का झूमता हुआ एक बजा रहे हैं और नाच भी रहे हैं, और नाच भी, अभी तक तो नचाता था ये बंदा, अब तो खुद नाचने भी लगा है। अब उनका नया, और मैं नुक्स नहीं कर रहा हूँ, तनकीद नहीं कर रहा हूँ, मैं छोटा हूँ भाई, क्या नुक्स करूँ जी मैं, हाँ मैं एक अदना तालिबे इल्म हूँ, मैं क्या बता सकता हूँ उनके बारे में। देखिए वो पाकिस्तान का लाइव चैनल है, वो खुद बताता है वनाउज़ु बिल्लाह, देखिए कितने जाहिल हैं दीन की बुनियाद पर। वो कहते हैं कि शेख साहब ने फलां फलां ने डैश डैश, उन्होंने एक नया, अभी तक तो बहुत उनके रुस के अलग अलग अंदाज के गए नाचने के, लेकिन आज शेख साहब ने एक नया तरीका ऐजाद कर दिया, वो कोई क्रिकेटर प्लेयर जैसे करता था ना, अब वो ये हो गया। वनाउज़ु बिल्लाह, कहाँ तक दिन को लेके जाएंगे, कौन कौन सी बात को लेके जाएंगे? और वनाउज़ु बिल्लाह हिंदुस्तान की हुकूमत उनका वेलकम करती है, इस्तकबाल कर रही है, और हमारे प्राइम मिनिस्टर बताते हैं हिंदुस्तान के अंदर अगर सही सच्चा धर्म है, दीन है, इस्लाम है, पक्के मुसलमान हैं, तो वो यही नाचने वाले, रक्स करने वाले। क्यों मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, तुमसे ज़्यादा वो लोग जानते हैं आरएसएस के लोग दीन पे सच्चा मुसलमान कौन है, पक्का कौन है, कच्चा कौन है, ये तुमसे ज्यादा जानते हैं, वो इतनी स्टडी करते हैं। वनाउज़ु बिल्लाह, एक बात बताकर अपनी बात को खत्म करता हूँ, इजाजत, वक्त बहुत ज्यादा हो चुका है। देखिए अभी औरंगाबाद, मालूम महाराष्ट्र में औरंगाबाद के अंदर एक केस चल रहा है, अभी आप लोग अखबार पढ़ते हैं तो अखबार में देख रहे होंगे, तीन तलाक का मसला चल रहा, रशा कशी हो रही हिंदुस्तानी सतह पर, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट। अब यहाँ की मामूली जो है, एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है ना, मैजिस्ट्रेट वहाँ का जज जो है, तीन तलाक को एक ही कहा, खारिज कर दिया, खारिज, तीन तलाक को खारिज करके कहा कि एक ही तलाक है। अब उन्होंने दलील पेश की, इन्हें इससे, जब ये आदमी ये जज गैर मुस्लिम है, कुरान का गहराई के साथ उसका मुताला, और ख़ास इस मसले के लिए उसने कुरान को पढ़ा, इस मसले के लिए उसने हदीस को पढ़ा, और जानते हैं कुरान पर और हदीस पर भी काफ़ी अच्छा उबूर है, बहर के कुरान की और सही हदीसों को लाकर जमा करके मुँह तोड़ जवाब दिया, कहा यह कुरान है, अगर तुम इसका इनकार करते हो तो फिर मैं देने के लिए तैयार। कौन है? गैर मुस्लिम। कब तक जी उम्मत को,
किन धाओं पे लेके जाओगे, उम्मत को कब तक गुमराह के दंदल में फंसाओगे, हाँ कब तक कौन से दिन की बात करोगे, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन की बात। अरे सच्चा दिन है जी, ऐसा दिन प्योर दिन है, इसमें कोई आमिदश नहीं है, ना इसमें ज्यादा की गुंजाइश ना कमी की गुंजाइश। ये वो दिन है जिसे रब्बुल आलमीन ने मुकम्मल कर दिया, अल्यौमा अकमलतु लकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, खत्म। इसमें गुंजाइश ही नहीं है, कुछ भी गुंजाइश नहीं है, सब भर गया है, ना इसमें डाल सकते ना निकाल सकते। तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती, खत्म। और किसकी किसकी बात करो मैं आपको मुसलमान, हाँ मैंने गुज़िश्ता मरतबा मस्जिद तौहीद के अंदर मुसलसल खुतबे दिए थे, शिया काफिर क्यों, इस मौजू पर अगर मैं उनकी चट्टी पट्टी खोल दूं तो रात मुकम्मल हो जाएगी, मौजू ख़त्म नहीं होगा। इनको तो मुसलमान कहते हैं, हाँ यहाँ तक कि इनको अगर कोई काफिर ना कहता है वो भी काफिर है। जो सहाबा को गाली दे वो मुसलमान हो सकता है? रब ने ईमान की, ईमान का दारो मदार, ईमान की कसौटी रब्बुल आलमीन ने ऐन उनके ईमान पर रखते हुए कहा, फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिह फकद इहतदौ, ईमान वालों अगर तुम अपने ईमान का मीजान कायम करना चाहते हो सहाबा की तरह ईमान ले आओ। अल्लाहु अकबर, कहा وَمَنْ يَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ، ओह छोड़ दिया गुमराह हो जाओ, खबरदार हो जाओ। इतनी वाज़े दलाइल है, बरकैफ ये गुमराह लोग हैं। और वनाउज़ बिल्ला अभी और भी निकले हैं थोड़े, अब तो इनके अंदर बड़ी खतरनाक चली। एक लोग हैं, जरा सुनो गौर से, एक लोग हैं शरीयत तरीकत मारिफत हकीकत वाले, ठीक है, शरीयत तरीकत मारिफत हकीकत वाले लोग हैं। वनाउज़ु बिल्ला, अब तो जो है बेचारे ये कौन है हरे, अब पीले कैसे हैं बोले तो मालूम है, इनसे दो कदम आगे बढ़ गए तो इनकी दो कदम आगे बढ़ जाने पर उनको अपनी की भी हरकतों पर शर्मिंदगी महसूस हो रही है। अब दोनों में चल रहा हूँ चढ़ा बढ़ो, अभी कितना दिन को क्या बदनाम करते हैं कि बोले सर का चल रहा दोनों को, समझ में आ गया। ये हरे ये पीले और जाफरानी मालूम, ये लंबे लंबे बाल, आसिफ नगर पे जाओ तो मिलते तुम्हारे को, मेहंदीपट्टनम पे गए तो मिलते आपको, खत्म। पूरे दिल्ली, और तुम सिर्फ आसिफ नगर की बात नहीं, पूरा दिल्ली से लेकर पूरा कश्मीर, पूरी शुमाल से लेकर मशरिक, जुनूब से लेकर शिमाल तक इन्होंने अपना अंजुमन का कायम कर दिया। हाथ में आया तो राम, हाथ में नहीं आया तो रहीम, कॉन्सेप्ट। हाथ में आया तो राम, इसको भी काटो एक इंच खून, उसको भी काटो तो एक इंच खून, दोनों की मंजिल एक लेकिन रास्ते अलग अलग, चौरस्ते पे जाना है सबको लेकिन क्या हो तो रास्ते अलग अलग हैं, सब आके एक ही मंजिल पर जमा। वनाउज़ु बिल्लाह। और फिर जानते हो ये तमाम गुमराह लोगों के बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही पेशनगोई दी थी, क्या कहा था मालूम, पूरे फिरके जहन्नम में जाएंगे। सुने थे ना भाई मशहूर हदीस है, एक ही रहेगा जन्नत में जाने वाला। तो अब जरा सोचो वो हदीस को और इसको रख कर सोचो, क्या वो हदीस सादिक और मसदूक नहीं है, वो पेशेंट कोई सही नहीं है? हाँ मौली साहब बोलते तो चुप नहीं बोलते जी, दिल कूट जाता, कलीजा मुंह को आने लगता, जिगर पारा पारा हो जाता, दिल तो चाहता है इनकी पूरी बोल खोल के रख दे एक एक लोगों की, और इनके पूरे पूरे कपड़े उतार कर रख दिए जाए, इनकी तबीयत चाहती है। अल्लाह सुबहान व तआला जो है कहने वाले को अल्लाह ताला ईमान में मजबूत बना दे, सुनने वाले के अल्लाह ईमान में ताजगी पैदा फरमा दे, हम सब के ईमान में ज़्यादती पैदा फरमा दे। अल्लाह हमसे जो भी निस्यान सह लग्ज़िश ख़ताएँ हुए हैं मौला, अपनी रहमत से मौला उसको ढांप दे।
درگزر فرما دے، ہمارے اللہ جو مقاصد ہیں اس میں تکمیل، ہمارے مقاصد کی تکمیل فرما دے اللہ، جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا فرما، جو روزگار ہیں اللہ ان کی روزی میں خیر و برکت عطا فرما دے اللہ، جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما دے اللہ، جو مصیبت زدہ ہیں اللہ ان کی مصیبت کو دور فرما دے، جو بیمار ہیں صحت کلیہ دائمی عاجلہ شفا نصیب عطا فرما دے، اور اللہ ایگزام میں مسلمانوں کے بچوں کو اللہ زیادہ سے زیادہ اللہ کامیابی اور کامرانی کی اللہ توفیق عطا فرما دے اللہ، محنت کاوش جد و جہد محنت و مشقت کرنے والا مومن اور پکا سچا مسلمان بنا دے، اور اللہ ایسے شیطان اور شیطان نما انسان اللہ ان دونوں سے بھی اللہ ہمارے جان کی بھی ہمارے ایمان کی بھی حفاظت فرما دے، ہمیں امن و امان عطا فرما دے اللہ، دشمنوں کے پروپیگنڈے، دشمنوں کی اللہ تعالیٰ حاسد کی حسد سے، شرر کی شر سے، فتنے کی فتنے سے، جادوگر کی جادوگری سے، ساحر کے سحر سے، اور دشمن کے عدو سے مولا ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ، آزمائش اتنی نہ لے کہ اللہ ہم میں طاقت نہ ہو اس کی اللہ، اے اللہ وہ آزمائش اتنی نہ بھی ہو اور اتنی آزمائش لے کہ اللہ ہم تیری آزمائش میں اتر سکے، اور اتنی آزمائش نہ لو اللہ جس کی ہم لوگ قوت نہ رکھ سکے۔ وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه تعالى دوار.